Welcome to Hotel Mirage. ये बुड्ढा खुश तो है ना? Yes sir. He is our one of the biggest clients. Okay sir. इसकी कंपनी के सारे सेमिनार्स जितनी भी कॉन्फ्रेंसेस है हमारे होटल में होते हैं. Right sir. He's a very important guest for us. Yes sir. Good evening sir. सर ये देखिए, ये कुछ बॉलीवुड की गिनी चुनी एक्ट्रेसेस हैं. इनके नाम और रेट्स अल्फाबेटिकल ऑर्डर्स में सर. आप सिर्फ उंगली रख दीजिए. I'll organize it. She'll be organized sir. ये Oh, great choice, great choice. अभी भी इसकी हॉरर फिल्म रिलीज हुई, थर्ड लीड में. She'll be organized. Just a sec. ए लाल रुमाल. It means ooh, paid service. मेरा काम तो हो गया. What about you? You're lucky. For me, I'll check out. माइंड ब्लोइंग फिगर है ना. फॉर योर काइंड इन्फॉर्मेशन मैं आपको बता दूं कि जिस पर आपका दिल फिदा है वो शादीशुदा है. शी इज माई वाइफ. शी इज हॉट इजंट शी? नहीं वो नहीं. या आई मीन मैरिड? या देयर शी इज. बिजनेस वगैरह होगा कुछ? हाँ, मुंबई में हमारे इलेक्ट्रॉनिक्स के कई शोरूम. तो फिर तो सेल वेल वगैरह लगी रहती होगी ना. एक्सचेंज ऑफर की स्कीम्स? हाँ बिल्कुल. आप अपना पुराना टीवी लाइए और हमारे ब्रांड न्यू प्लाज्मा के एमआरपी पे 15,000 रुपए ऑफ. मैं टीवी की नहीं. तुम्हारा वजन बढ़ गया. Hey, sweetheart. Hey, guys. Hi. Hi. Bye. Good day, sir. Come. ए रोनी, देख वो लड़का कैसे बाहर निकला रे. देख वो. अरे बड़े बाप का बेटा है, बाहर तो निकलना ही था ना उसे. छोटा सा क्राइम किया था उसने बेनी. क्या? थोड़े से ड्रग्स लिए थे और 2 लोगों को उड़ा दिया था बस. भाई ये छोटा क्राइम है ये. हाँ. अभी ये ड्रग्स मिलता किधर रे? बेनी, आर यू ब्लाइंड? तूने अभी तक कुछ देखा नहीं, कुछ सीखा नहीं? अरे ये सब ड्रग्स अंदर इस डिस्को में मिलते हैं. यहाँ पे लाइट्स और म्यूजिक कम और ड्रग्स ज्यादा होते हैं. हमारा होटल में कोई ड्रग्स मिलता है हाँ. तो हम लोग मैनेजर को इन्फॉर्म क्यों नहीं करते हैं? तेरे को लगता है मैनेजर को नहीं पता होगा? मैनेजर को मालूम है. और क्या? तो फिर वो एक्शन क्यों नहीं लेता रे? इन्फॉर्म करना चाहिए पुलिस को. अरे बताता हूँ. देख, अगर यहाँ पे ड्रग्स आने बंद हो गए तो इस डिस्को में आएगा कौन? अरे एवरीथिंग इज कनेक्टेड बेनी. इन लोगों को अपने प्रॉफिट के अलावा और किसी चीज से मतलब नहीं है. इतने परेशान क्यों हो? खाना भी नहीं खाया, लगता है गैस हो गई. लो ये चूरन खा लो. क्या है रे? अरे चूरन. अच्छा मेरे को लगा मिठाई रे. बांटते फिर रहा है ना तू. ठीक है. नींद आएगा तो सो जाएगा मैं. हाँ पता है. ये लाल तेल है. ठंडा ठंडा कूल कूल लगा के सोना, सब ठंडा हो जाएगा. मेरे सर पे क्यों कड़ा है रे तू? सोने तो दोगे? मेहरबानी. अरे जरा इसमें तीली भी लगा देना, जरा कछुआ छाप है. हाँ लगाता हूँ. हाँ भगवान. तेजा आयला कितना अजीब इंसाफ है देखो हमारे देश में है.
एक आदमी अगर कोई पेड़ काटेगा ना तो लोग बोम्बा बॉम्ब करता है, कुत्ते को या जानवर को मारेंगे ना तो लोग हंगामा खड़ा करते हैं। लेकिन इधर एक किसान आत्महत्या करेगा तो किसी को कुछ पड़ी नहीं है। अब आज से आगे कोई भी किसान आत्महत्या नहीं करेगा, और अगर करेगा तो भगवान मुझे माफ कर दे, मैं अपने कर्तव्य में चूक रहा हूँ, ऐसा मुझे लगेगा। किसानों के हक के लिए लड़ते नेता राजनाथ गायकवाड़ के साथ मैं रमेश ठाकुर। हमारी नई सदी की जवान पीढ़ी के लिए ड्रग्स किसी खतरनाक फैलते वायरस से कम नहीं। मैं इसे हर हाल में रोकने की कोशिश करूंगी। मैडम तुम्हारा होटल में आता है ना? हे बबलू, अरे वो क्या हुआ? उधर में सोने की कोशिश कर रहा है, तू खराटे मारता है। इंसान क्या जानवर सो नहीं सकता इधर? जो अपनी पूरी टीम के साथ खिलाफ मुहिम चला रहे हैं। हमारे चैनल के माध्यम से खर्राटा ना है। आज का फिर खर्राटा आया? पहला कराटा था, अब हंसी आ गया तेरे को, ऐसा गमछा लगा के सोता रहा तू। भाई सो जा सो जा सो जा। सॉरी सॉरी सॉरी, लेट हो गया। कोई बात नहीं। जमुना पार्लर गई थी। हाँ सिर्फ रात में ही नहीं, दिन में भी थोड़ा आउटडेट लगना मांगता है ना। अप टू डेट। अरे हाँ रे, वो ही। अच्छा बोल ना, पिज्जा खाएगा? 4 टुकड़े वाला खाएगा कि 8 टुकड़े वाला? आहिस्ता आहिस्ता ईशा। अरे हाँ रे, आहिस्ता ही खाएंगे, मुझे जल्दी नहीं है आज। नहीं, मेरा मतलब है आहिस्ता बात करो। क्यों? मेरे आवाज का वॉल्यूम ज्यादा है क्या? बहुत चिल्ला के बात कर रही है मैं? नहीं, तुम चिल्ला के बात नहीं कर रही हो। वो क्या है कि रात में लाउड म्यूजिक में बार में तुम लोगों को चिल्ला के बात करना पड़ता है। समझ रहे हैं ना? इसके लिए तुम्हारा टोन ही ऐसा है और कुछ नहीं। अच्छा रे तू लड़का, मेरे को फील नहीं हो इस वास्ते कितना प्यार से समझा रहा है। तू मुंबई का नहीं है ना? दिल्ली से। कई साल से हीरो बनने की चाहत थी तो मैं फिर खुजली बोल खुजली। वैसे हीरो माफिक दिखता है रे तू। वैसे एक भोजपुरी पिक्चर की बात चल रही है। हाँ। अरे एक मिनट, उठ। अरे उठ ना। उठू? हाँ। ओए, अरे अंडा क्यों लेकर आई है? अरे नजर नहीं लगे इस वास्ते। मेरे को भी बहुत और लगता है रे पर्स में ऐसे अंडा लाने का, लेकिन पड़ोस वाली चाची ने कसम दी है कि अंडा पर्स में रखने का। रिलैक्स। वो क्या है ना, किस्मत ने पहले ही इतना नजर मारा है, मैं वापस चांस नहीं लेना चाहती थी। इसलिए कोई भी प्यारा मिले घुमा दो। एक मिनट। अरे घुमाना। एक मिनट, लोग देख रहे। अरे प्लीज। अरे हो गया। पिज्जा खाए? या क्या बात है बेनी? रोज तो इतनी बातें करते हो कि मुझे अपना रेडियो ऑफ करना पड़ता है। आज इतने चुप हो? नहीं मैडम, 2-3 दिन से मेरा वो मेंटली थोड़ा डिस्टर्ब हो गया मैडम। क्यों, क्या हुआ? अपना होटल में एक वो तेजवानी मैडम आता है, मालूम है आपको? मिसेस तेजवानी? हाँ जानती हूँ। उनको मैंने कल वो टीवी पे देखा, वो ड्रग्स किक्स के खिलाफ बहुत बोल रही थी मैडम। वो मैडम आपको मालूम नहीं, अपना होटल में ये ड्रग्स का बहुत बड़ा रैकेट है मैडम। नहीं मैम, झूठ नहीं बोल। पता है बेनी। आपको पता है? मैं जानती हूँ। तो मैम तो तेजवानी मैडम को बोल के सब रोक दो ना मैडम। मैडम अपना होटल के लिए ना ये बहुत खराब इमेज है मैडम, आप बोलते क्या ना मैडम? बेनी, ये लोग टीवी पर कुछ और होते हैं और रियल लाइफ में कुछ और। तुम मिसेस तेजवानी के बारे में कुछ नहीं जानते। Isn't he good? Look at her. Are you a model? Yes, I am. Where do you stay? At Lokhandwala? लोखंडवाला? Yes. लोखंडवाला से तुम सिर्फ अपने कपड़े खरीदना अफोर्ड कर सकते हो, बाहर रहना नहीं। लेकिन यहाँ के महाराजा स्वीट में रहना मैं अफोर्ड कर सकती हूँ। Would you like to accompany me tonight? महाराजा स्वीट बुक कराना, लड़कों को ले जाना, वो भी अलग अलग नाम से। आज कौन से नाम से रूम है? मिस्टर एंड मिसेस फनी मित्तल। वाओ। कहाँ से ऐसे नाम सोच लेती हो? हाँ, थैंक यू सो मच मैम, थैंक यू। ओके बाय। ये लोग खुद झूठा नाम इस्तेमाल करते हैं, तो सच्चाई का साथ क्या देंगे?
सो बेनी, अगर इन सब चीज़ों में पड़ोगे ना तो मुसीबत में पड़ जाओगे। ध्यान मत दो, आंखें बंद रखो।